नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शिवम और आप देख रहे हो टेक हेल्पर यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि किस तरीके से आप Redmi के MIUI 10 के जितने भी स्मार्टफोन हैं उसमें आप किसी भी गाने को अपना रिंगटोन कैसे लगा सकते हो। किसी भी गाने का मतलब कि कोई भी फुल सॉन्ग हो उसके बीच में से कहीं से भी आप कट करके गाने को रिंगटोन कैसे लगा सकते हो बिना रिंगटोन डाउनलोड किए। फोन में ये ऑप्शन दिया हुआ है, तो चलिए अगर नहीं पता है तो देख लो इस वीडियो को। सो फ्रेंड्स, ये देख सकते हो आप आ गए हम अपने स्मार्टफोन पे जो कि Redmi का Note 7 Pro है। Redmi के किसी भी फोन में आप ये कर सकते हो। तो यार सिंपली किसी भी गाने को रिंगटोन लगाने के लिए आपको गाने किस में मिलेंगे, तो म्यूजिक में। तो सिंपली म्यूजिक पे क्लिक कर देंगे। म्यूजिक का जो भी एप्लीकेशन है उस पर क्लिक कर सकते हो आप। यहाँ पे आने के बाद आपको अपने माई म्यूजिक में आना है। जो भी गाना आप रखे हो, जैसे मैं यहाँ पर एक गाना चूज कर लेता हूँ, कोई भी, चलो इस गाने को चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर यार ये गाना मैंने ओपन किया और प्ले करने के बाद आपको 3 डॉट्स ऊपर की साइड मिल जाएंगे। 3 डॉट्स पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे 8वें नंबर पे बता दूं आपको रिंगटोन एडिटर आपको देखने को मिल जाता है। आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यार यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ एडिटिंग की जो है यहाँ पे इंटरफेस आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि कंप्यूटर में कोई भी एडिटिंग कर रहे हो, मोबाइल में एडिटिंग कर रहे हो, तो उसी तरीके से यहाँ पे आपको एडिटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप बजा के देख लेना, यहाँ पे प्ले और स्टॉप का ऑप्शन मिल जाता है। तो जहां कहीं से भी आपको गाना सेलेक्ट करना हो, जैसे मान लो यहाँ से मुझे गाना सेलेक्ट करना है तो सिंपली मैं इतना सेलेक्ट करूंगा और जितना भी आपको सेलेक्ट करना है कर सकते हो। जहां से भी सेलेक्ट करना है कर सकते हो। सेलेक्ट करने के बाद एक बार आप प्ले करके बजा के देख भी लेना। यहाँ पे मैं प्ले नहीं करूंगा क्योंकि मेरे फोन में माइक्रोफोन लगा हुआ है। तो जस्ट मैं एग्जांपल के लिए आपको बताता हूँ, जितना एरिया सेलेक्ट करना है कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहीं पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है सेट एज ए रिंगटोन, इस पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करते हो देखो जस्ट अ सेकंड आपको कुछ समय लगेगा क्योंकि एडिटिंग होके जो है रिंगटोन लग रहा है गाने के बीच में से, तो जस्ट थोड़ा सा समय लगेगा। उसके बाद ये जो आपका गाने का रिंगटोन है वो जस्ट सेट हो जाएगा। उसके बाद आप एंजॉय कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। नीचे कमेंट करके अपना सुझाव जरूर दीजिए। चैनल पर ना हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो की जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।